कि अस्सलामुअलैकुम। आज हम अपने लैपटॉप HP14 के अंदर जो है SSD और एक क्रॉजल की हम जो है 8 GB रैम अपग्रेड करेंगे। सैमसंग 860 Evo 500 GB, जो कि मुझे इसकी प्राइस पड़ी है 13,500 रुपये और ये मुझे पड़ी है 5,400 की। और ये हमारा HP का लैपटॉप HP14 के 0065ST। तो सबसे पहले इसको ओपन करते हैं। सबसे पहले जो है इसकी हम रिमूव करते हैं अपनी वाईफाई डोंगल, जो कि हमने माउस कनेक्टिविटी, वायरलेस माउस कनेक्टिविटी के लिए किया हुआ था, और इसको रिमूव करते हैं। M2 SSD, NVMe storage, hard drive, 2 GB RAM, 4 GB RAM, 2 slots available, 24 megahertz supported, Core i3 310U. Okay, it's now time to upgrade. First of all, we change the RAM, caution. Okay. 2 GB RAM. Now it's time to SSD 860 Evo. Unboxing.
राइट। और ये हमारी आ गई है अब SST। इसका हमें बड़ा बेसब्री से इंतजार होगा। सैमसंग की ब्रांडिंग, सॉलिड स्टेट ड्राइव। ओके, तो ये ज़रा पास कर लें इसको। ओके जी, अस्सलाम वालेकुम। तो आप ये देख सकते हैं कि अभी हमने अपनी SSD अपग्रेड की है और इस पीसी में अभी 12 GB, तो जिसमें हमने 8 GB और 4 GB रैम को अपग्रेड किए और मुझे जो मिल रही है प्रॉपर्टीज़ में 465 GB 460 GB मिली है SSD की, जो मैं इसको 4 पोर्शंस के अंदर डिवाइड किए, 4 पार्टीशंस बनाए और बहुत अच्छी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दे रहे हैं। और ये सैमसंग की आप देख सकते हैं जो हमने अभी हार्ड ड्राइव जो अभी SSD इंस्टॉल की थी, तो इसी पे आप वीडियो एडिटिंग देख सकते हैं। और ये देखें, सबसे मज़े की बात जो उसमें विंडो इंस्टॉलेशन OIC जो ओरिजिनल सेटअप आपको मिलता है, जो उसके साथ उस जो आपके पास लैपटॉप है, तो ये HP का खुद ही एक मुझे वॉलपेपर मिला विंडो इंस्टॉलेशन के बाद, जो मैं आपको बता दूंगा मैंने कौन सा वर्जन किया था। और मुझे इसके खुद ब खुद ऑटोमेटिकली मेरे ड्राइवर में इंस्टॉल हो गए, मुझे ड्राइवर इंस्टॉल करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी। और एक बहुत अच्छा एक सॉफ्टवेयर मुझे बहुत ज़बरदस्त मिला HP की तरफ से, HP ऑडियो कंट्रोल। इस पर आप चेक कर सकते हैं इनपुट और आउटपुट के अंदर बहुत सारे फीचर्स मिले, जो कि बहुत अच्छा एक सॉफ्टवेयर है और बहुत अच्छा साउंड इसने मुझे दिया। बहुत अच्छा साउंड एक्सपीरियंस मुझे इससे मिला HP ऑडियो कंट्रोल से। और मैं नहीं जानता था कि जब मैं इस लैपटॉप को मैंने जब लिया था तो इसमें मुझे ये सारे फीचर्स नहीं मिले थे, लेकिन जब मैंने इसको SSD इंस्टॉल की और मैं एक CD लेकर आया, और जब मैं CD के थ्रू कौन सा मैंने एक विंडोज़ 10 के अगर हम देखें, विंडोज़ 10 का एक बहुत ही मैं आपको बता दूंगा कि विंडोज़ 10 कंपेटेबल कंपेटेबिलिटी और HP। तो जब मैं इसको अपग्रेड किया तो मुझे ये बहुत वॉलपेपर मिला और मेरा जो ये आइकन था ये तो चेंज हो गया, तो मुझे यहाँ पर भी HP का लोगो मिला था। और आप देख सकते हैं मैं इसी पे मैंने ये वीडियो एडिटिंग की है, वो वंडर शेयर। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर भी इसको टेस्टिंग के लिए कितनी मैंने टैब्स खोली हुई है यहाँ पर भी। और ये वंडर शेयर फिल्मोरा एडोब फोटोशॉप को ओपन कर लेते हैं, तो बहुत अच्छा रिस्पॉन्स टाइम मिल रहा है। यह देख सकते हैं सैमसंग की जो मैंने आपके सामने जो इंस्टॉलेशन की है, सैमसंग A60 Evo 500 GB और 9 बेंचमार्क रॉयल। तो ओवरऑल बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा, इसमें लैपटॉप में मज़ा आया।
और एक नोटबुक है और i3 8 जनरेशन पे। इस पे मैंने गेम्स भी खेली बाकायदा और ओवरऑल बेस्ट परफॉर्मेंस है। मतलब कहते हैं कि आपको नोटबुक लेनी चाहिए, प्रो बुक पे जाना चाहिए या कुछ ऐसे। तो मुझे जो है ना नोटबुक ने भी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी है प्रो बुक से भी और पवेलियन के मुकाबले में। अगर आपको गेम्स पे जाना है तो पवेलियन तो आपको वो देखें फिर ग्राफिक्स का और जो आपको ग्राफिक्स कार्ड मिलता है। तो अभी ये देखें, ये मैंने वीडियो जो बनाई है अपने लैपटॉप की जो अपग्रेड अब जो हमने अपग्रेडेशन की थी, तो ये देखें ये सारी इस पे वीडियो अब जो है फाइनली अब देखें, आप देख सकते हैं कि इसकी ओवरऑल परफॉर्मेंस बहुत ज़बरदस्त। और ये देखें आफ्टर अपडेट ये मुझे ये फीचर्स मिले हैं। और सबसे अच्छी बात मैं आपको एच पी का ऑडियो कंट्रोल टेस्ट करवाता हूँ। एच पी ऑडियो कंट्रोल और यूट्यूब पे जाते हैं, यहाँ सर्च करते हैं नॉन कॉपीराइट म्यूज़िक। ओके ये हम चेक कर सकते हैं, ये देखें अगर आउटपुट रॉक बस पता नहीं, मैं नहीं जानता कि ये रिकॉर्डिंग के अंदर ये साउंड का एक्सपीरियंस आप देख सकते हैं या नहीं देख सकते। जो टॉप पे ज़रा मुझे ओके थैंक यू, ओके अल्लाह हाफिज़। को वीडियो को स्टॉप करते हैं।